आपको एक्यूप्रेशर का टिनिटस के लिए ट्रीटमेंट बताऊंगा। टिनिटस में क्या होता है कि कान में एक हल्की सी आवाज आती रहती है और जो कि बहुत ज्यादा इरिटेट करती है। अक्सर ये किसी इन्फेक्शन की वजह से हो सकती है। मैं आपको कलर थेरेपी का ट्रीटमेंट बता रहा हूँ। जिन लोगों को भी ये समस्या हो वो इसको करेंगे तो उनको फायदा होगा। ये लेफ्ट ईयर के लिए मैं आपको ट्रीटमेंट बता रहा हूँ। देखिए क्या करना है। राइट हैंड की मिडिल फिंगर के सबसे नीचे वाले जॉइंट पर यहाँ पर कॉर्नर में ये ब्लैक कलर लगाना है और उसके साथ थोड़ा सा गैप छोड़ के यहाँ पर पिंक कलर लगाना है और साथ ही साथ इसके पीछे की साइड में दोनों जॉइंट के सेंटर में यहाँ पर कॉर्नर पे रेड कलर लगाना है और नेल के इधर कॉर्नर में यहाँ पर लाइट ब्लू कलर है और लास्ट में कॉर्नर के टिप पर यहाँ पर ब्लैक कलर लगाना है। ये ट्रीटमेंट एक दिन में 7 से 8 घंटे करना है और ये कलर आपको डायरेक्ट स्किन पे लगाना है। तो आप इसको रेगुलर करेंगे तो जो आपको कान से एक हल्की सी आवाज आती रहती है उसमें आपको जरूर फायदा होगा।